ये लड़की इधर टहल रही थी, तब तक इसको ज़ोर से छींक आता है और टेबल पर से तरबूज गिर के टूट जाता है और लड़की बहुत घबरा जाती है और कचड़े में डाल देती है तरबूज को और इसको फिर से साफ़ कर देती है। साफ़ करने के बाद और जाती है बैलून की मदद से बनाती है देसी तरबूज और पेंट से इसको पेंट कर देती है। तब तक इसका हस्बैंड इधर टहल रहा था। आप भी इस अमेजिंग वीडियो को और देखना चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप भी श्री राम जी के सच्चे भक्त हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक इसके हस्बैंड आ चुका है, तब तक इसको टच करता है, तब तक ये भड़क जाता है और ये इसका हस्बैंड बहुत गुस्सा होता है और इसके पीछे दौड़